नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका BRK इलेक्ट्रॉनिक यूट्यूब चैनल में। तो आज का वीडियो है दोस्तों, ये क्रॉसओवर है। इस क्रॉसओवर की रिपेयरिंग पर है आज का वीडियो। और इसका कंपनी का नेम मैं दिखा देता हूँ। ये टूरिस्ट करके नाम से है एक इक्वलाइज़र क्रॉसओवर, ठीक है। तो ये देख सकते हैं। तो इसमें प्रॉब्लम ये थी कि इसमें न तो इनपुट हो रही थी और न ही आउटपुट हो रही थी, यानी ये बिल्कुल भी वर्क नहीं कर रहा था। ऑन हो रहा था और बिल्कुल भी वर्क नहीं कर रहा था, ठीक है। तो इसमें ज़्यादा वैसे लंबा चौड़ा सर्किट नहीं है इसका, नॉर्मल साइज सर्किट होता है। इसमें ज़्यादातर आईसी होती है और आईसी पर ही सारा टोटल काम होता है इसका। तो आईसी के नंबर मैं दिखाऊं तो ये देखें TL074CN है, ठीक है। तो इसमें एक ही नंबर की सभी आईसी लगी हुई है। नंबर देखें TL074CN, ठीक है। तो ये एम्पलीफायर में भी आईसी बहुत यूज होती है वैसे। और इस क्रॉसओवर के अंदर जो है टोटल आईसी यही लगी हुई है। और यहाँ है सप्लाई के लिए जीनर डैड लगाए गए हैं। और यहाँ सप्लाई से देखें ये 47 ओम की रजिस्टर है दो। ये रजिस्टर है जो जली हुई थी, तो सप्लाई ड्रॉप हो रही थी, शॉर्ट हो रही थी, उस वजह से ये रजिस्टर है जो दोनों के दोनों 47 ओम की रजिस्टर जल चुकी थी। तो हमने इसके अंदर ये दोनों रजिस्टर नए लगा दिए, ठीक है। और नए लगाने के बाद में भी हमने इन आईसीओं पर वोल्टेज चेक किया तो वोल्टेज जो है ड्रॉप हो रहे थे, ठीक है। तो मैं रजिस्टर दिखाता हूँ इसमें जो जली हुई थी। ये देखें, ये क्वार्टर वाट की रजिस्टर है। माइनस सप्लाई और पॉजिटिव सप्लाई इनसे होके जाती है इन आईसीओ पर, ठीक है। ये जितने भी आईसी लगी है इन सभी आईसीओ को पैरेलल में सप्लाई मिलती है। अगर एक आईसी ख़राब हो जाती है तो आपका ये काम नहीं कर पाएगा। सप्लाई अगर ड्रॉप करती है एक आईसी तो सभी आईसी जो वर्क नहीं कर पाएंगी। और ये दोनों आईसी है जो ये दोनों आईसी ख़राब थी इसके अंदर। इन दोनों आईसी की वजह से है ये सभी आईसी पर वोल्टेज ड्रॉप हो रहे थे। तो कोई भी आईसी वर्क नहीं कर रही थी, सर्किट बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा था। तो ये रजिस्टर हमने लगाई और लगाने के बाद जो है सप्लाई इसमें आ रही थी, बट आईसी की वजह से है जो ड्रॉप हो रही थी, ठीक है। तो आईसी को हमने जैसे ही निकाला और निकालने के बाद वोल्टेज जो है पूरे 15-16 वोल्टेज आते हैं इस आईसी के। 15 प्लस के और 15 माइनस के हैं जो इन आईसीओं को मिलते हैं पैरेलल में सभी को एक साथ, ठीक है। तो अगर कोई भी सप्लाई ड्रॉप हो जाती है तो ये फिर ये काम नहीं कर पाएंगे, न तो इनपुट काम कर पाएगी और न आउटपुट काम कर पाएगी, ठीक है। तो एक आईसी पे है जो एक आउटपुट के लिए जो एक आईसी लगी है इसके अंदर टोटल 6 आउटपुट दे रखी है। और ये दोनों आईसी दे रखी है दोनों इनपुट के लिए। ये वॉल्यूम है इसके इनपुट के 1 नंबर और 2 नंबर के, इसमें ये 2 आईसी लगी है, ठीक है। तो ये दोनों आईसी थी जो ख़राब थी, शॉर्ट थी, इसकी वजह से वोल्टेज ड्रॉप हो रहे थे, उस वजह से काम नहीं कर रही थी। तो इसका भी नंबर देखें TL074 है। तो आईसी जो है इसमें सभी आईसी है जो एक ही नंबर की लगाई गई है इसके अंदर, ठीक है। अगर ये क्रॉसओवर काम नहीं कर रहा हो तो सबसे पहले आप इसके 4 नंबर और 11 नंबर पिन पर है जो वोल्टेज चेक करें, प्लस और माइनस के, ठीक है। अगर वोल्टेज आपके सही है तो उस कंडीशन में आप आईसी को चेंज करके देखें। लगभग आईसी का ही फॉल्ट होता है इसमें, क्योंकि ये ज़्यादा लंबा चौड़ा सर्किट नहीं है, ठीक है। तो इसके अंदर जो आउटपुट के लिए दी गई है वो आईसी अलग से दे रखी है, इनपुट के लिए अलग दे रखी है। और ये आईसी है जो ये अलग से एक सबवूफर के लिए जो अलग से आउटपुट दे रखी है इस क्रॉसओवर में, ये आईसी इसके लिए है, ये अलग से दे रखी है, ठीक है। तो इसमें टोटल 7 आउटपुट है और 7 आउटपुट के लिए जो है अलग अलग से दे रखी है आईसी, ठीक है। तो इसके 4 नंबर और 11 नंबर पिन पर है जो आपकी पॉजिटिव और नेगेटिव सप्लाई आएगी। उस सप्लाई को कंफर्म करिए, दोनों सप्लाई जो सेम होएगी, जैसे 15 वोल्ट माइनस आते हैं, 15 प्लस आते हैं या जीनर डैड पर आते हैं, ठीक है। अगर आपकी सप्लाई सही है तो फिर आईसी को चेंज करके देखें। लगभग फॉल्ट है जो आईसी में ही होता है। ये वैसे एक एक आउटपुट के लिए एक एक आईसी दे रखी है, मिड हाई लो के लिए, ठीक है। तो ये अलग अलग आईसी दे रखी है। इसमें फॉल्ट वैसे इतना मुश्किल नहीं है निकालना, नॉर्मल सा ही होता है, इतना लंबा चौड़ा सर्किट भी नहीं है इसका, ठीक है। तो इसमें फॉल्ट था यही। अभी क्या है कि इतना टाइम नहीं है मेरे पास
कस्टमर पास में बैठे हैं इसलिए उनको जल्दी ही चाहिए, मैं पूरा लाइव नहीं दिखा पाया आपको। ठीक है, तो इसमें फॉल्ट लगभग ज़्यादातर दोस्तों अगर आउटपुट आपकी नहीं काम कर रही हो तो उस आउटपुट की आप आईसी निकाल के चेक करें, आईसी को चेंज करके देखें। अगर इनपुट काम नहीं कर रही हो तो ये इनपुट के लिए 2 अलग से आईसी दे रखी है। सब वूफर वाली आउटपुट काम नहीं कर रही हो तो यहाँ जो ये आईसी लगी है ये आईसी सब वूफर के लिए लगाई गई है। ठीक है, और बाकी एक एक सिंगल आउटपुट के लिए सिंगल आईसी दी गई है इसके अंदर, आराम से आप चेंज करके देख सकते हैं। तो सर्किट में ज़्यादा इतना लंबा चौड़ा नहीं है। तो मैंने इसके अंदर ज़्यादातर जो फॉल्ट है आईसी का ही आता है, आईसी ख़राब हो जाती है, उस वजह से है जो कभी शॉर्ट होने के बाद ड्रॉप हो जाते हैं वोल्टेज, तो ये सही से सर्किट है जो काम नहीं कर पाता। तो अभी हम एक बार इसको इनपुट देके और चेक करते हैं, इसकी ऑडियो आपको चेक करवाते हैं। तो हमने वैसे छोटा स्पीकर ही लगाया है, बड़ा स्पीकर नहीं लगाया। तो हमें एक बार इसकी आवाज़ टेस्ट करना है कि ये सही से वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा। ठीक है, तो ये दोनों वॉल्यूम है इसके, और ये सब ऊपर का है। तो प्रोसेसर काम कर रहा है क्योंकि हमने इसमें सिर्फ एक बेस के लिए ही आउटपुट यूज़ करी है, जो सब ऊपर के लिए अलग से आउटपुट है इस पे ही लगाया है आउटपुट। तो ये वर्क कर रहा है। तो इसके अंदर फॉल्ट था जो हमने आपको बता दिया कि इसमें सप्लाई का फॉल्ट था, आईसी ख़राब होने की वजह से है जो सप्लाई ख़राब हो रही थी, ड्रॉप हो रही थी। तो आईसी जैसे ही हमने चेंज किया ये सही से वर्क कर रहा है, देख सकते हैं आप। तो इसमें फॉल्ट है जो दोस्तों, इसमें ज़्यादा फॉल्ट नहीं होते, ज़्यादातर आईसी का ही फॉल्ट होता है। आईसी ख़राब हो जाती है, वीक हो जाती है, उस वजह से जो वोल्टेज ड्रॉप हो जाते हैं, या फिर अगर कई बार होता है कि वोल्टेज ड्रॉप नहीं होते, आईसी का आपकी वर्क नहीं कर पाती, तो आप आईसी को चेंज करें, आपका फॉल्ट है जो क्लियर हो जाएगा। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें।